फौजी, क्या हुक्म है मेरे लिए? मिशन रिपोर्ट 16 दिसंबर 1991। मदद करो, मेरी मदद करो। उठो। कौन हो तुम? क्या चाहते हो? बर्बादी देखना चाहता हूं। सभी सिविलियंस को निकालो, बिल्डिंग को चारों ओर से घेरो और हथियार तैयार करो। प्लीज कहो कि तुम अपना सूट लाए हो। लाया हूं ना, डिजाइनर सूट, 3 पीस 2 बटन। समझौते के बाद इसी सूट की इजाजत है। मेरे साथ चलो। हम तैयार हैं। इतनी जल्दी भूल गए मुझे।